वालेकुम। मैं ब्रिगेडियर डॉक्टर ज़ुबैर, प्रोफेसर ऑफ ईएनटी, आईएमसी हॉस्पिटल से आपसे मुखातिब हूँ। आज हम आपको स्नोरिंग और स्लीप एपनिया के बारे में बताएंगे। स्नोरिंग जो है, जिससे आप वाकिफ़ हैं कि एक बहुत बड़ी न्यूसेंस है और कपल्स में आपस में बहुत ज़्यादा टेंशन का बायस बनती है, और यही स्नोरिंग जब शिद्दत इख्तियार कर देती है तो इसमें एट द पीक ऑफ स्नोरिंग उसके बाद सांस रुक भी जाता है, और जब ये सांस रुकता है तो इसको हम स्लीप एपनिया बोलते हैं। तो स्लीप एपनिया जो है, इसके बहुत सारे प्रॉब्लम्स हैं, इसके साथ काफ़ी कॉन्सिक्वेंसेस जुड़े हुए हैं। मसलन इसके साथ पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जाती है, जिसका मतलब ये होता है कि आपकी चेस्ट में, लंग्स में जो सर्कुलेशन है उसमें ब्लड प्रेशर ज़्यादा हो जाता है। इसके अलावा ये है कि सुबह के वक्त आप बहुत फटीग्ड और वो थके हुए रहते हैं और बैठे बैठे सो जाते हैं, और ज़्यादा सीवियर केसेस में इसमें कार्डियक अरेस्ट भी हो जाता है। ये एक ऐसी चीज़ है जिसका नहायत आसानी से सर्जिकल प्रोसीजर के साथ इसको करेक्ट किया जा सकता है। बेसिकली हम इसमें करते ही हैं कि वो जो एयरवे जो कि तंग हुआ होता है, नैरो होता है, हम उसको खुला कर देते हैं, और उसके बाद ये मिरेकुलसली ये चीज़ जो है ये इम्प्रूव कर जाती है और आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ बहुत बेहतर हो जाती है।